दैट इंटरनेट पे आजकल आप देखते हैं वायरल वीडियोस होते हैं. शी इज़ द नेक्स्ट वायरल वीडियो सेंसेशन जिनके वीडियो पर लाखों करोड़ों लाइक्स और व्यूज मिले हैं. रानू मंडल जी, उनका स्वागत कीजिएगा. जोरदार तालियां हो जाए वंस अगेन. तो मैम, मैं आपसे जानना चाहूँगा सबसे पहले कि आप रेलवे स्टेशन पे गा रही थी, तो रेलवे स्टेशन पे क्यों गा रही थी और क्या था? रेलवे स्टेशन पे इसलिए गा रही थी कि मुझे रहने के लिए घर होते हुए नहीं थी. मैं गाना गा के पेट भरती थी. मतलब जैसे कि गाना गाने के बाद कोई बिस्किट दिया या फिर किसी ने कुछ खाना दिया या फिर किसी ने मुझे रुपया दिया. हम आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि आप आए हैं तो कुछ थोड़ा सा हमें गाना सुना दें. एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, जिंदगी कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है. क्या बात है यार, वाह, फैंटास्टिक. रानू मंडल जी नमस्ते. जी नमस्ते. बहुत ही सुरीला गाती हैं आप. जी बहुत. और मुझे ऑलवेज सलमान भाई के डैडी ने कहा है कि अगर कोई टैलेंट दिखे तो दिल में से अगर आवाज़ आए तो उसे डेफिनेटली आगे लेके जाना चाहिए. मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, आप मेरे लिए प्लीज़ एक गाना गाइए फिल्म में.